जय हिंद दोस्तों। एलजी का एक्सप्रेस कूल टर्बो GR-T382 मॉडल डबल डोर फ्रिज कूलिंग का कूलिंग नहीं होने की वजह से इसका एक रीज़न ये है। देखिए पूरा गंदा, इसका क्लीनिंग प्रॉपर नहीं होता है, इसकी वजह से ये कूलिंग नहीं होती। ये फैन भी प्रॉपर वर्क करना चाहिए। इसको कंडेंसर टाइप कॉइल है। न्यू बॉम्बे के कस्टमर, आप मेरे स्क्रीन पे नंबर है डिस्क्रिप्शन में, कॉल कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।